नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित कुमार इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्मिक एनर्जी से। आज मैं आपको सर्दी खांसी का इलाज एक्यूप्रेशर के माध्यम से कैसे करते हैं ये बताऊंगा। सबसे पहले अपने थंब के दोनों जॉइंट्स को मशीन की सहायता से एक्टिवेट करेंगे। उसके बाद इन जॉइंट्स पर मेथी की पट्टी अप्लाई करेंगे। मेथी दाना आपकी किचन से मिल जाएगा और डॉक्टर टेप किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। मेथी दाने और डॉक्टर टेप की सहायता से एक पट्टी बनाएंगे और इनको थंब के दोनों जॉइंट्स पर लगा देंगे और इसे 7 से 8 घंटे तक लगाए रखें। ऐसा करने से आपको खांसी, जुकाम और गले का दर्द ठीक हो जाएगा। धन्यवाद। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और न्यू अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। धन्यवाद।